हाय व्यूअर्स, आज मैं लॉगिटेक MK235 वायरलेस माउस एंड कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये रहा हमारे प्रोडक्ट का मेन बॉक्स, दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। ये रहा बॉक्स का बैक व्यू और उसका साइड व्यू। चलो अब इसे ओपन करते हैं। यहाँ पे USB और इसे बहुत यूनिक वे में रखा गया है। ये रहा हमारा वायरलेस कीबोर्ड, वायरलेस माउस और इसका बैक व्यू। ये है कीबोर्ड का बैक व्यू। ये जो बड़ी बैटरी है माउस के लिए और ये जो दो छोटी बैटरी कीबोर्ड में लगी और ये एक USB। इसको नीचे पुश करके ओपन करते हैं। बैटरी को ऐसे इंसर्ट करते हैं और यहाँ पे हमें USB स्टोर करने के लिए स्पेस दे रखी है। अगर इसे रिमूव करना हो तो ऐसे करते हैं रिमूव। मैंने दोबारा इंसर्ट कर देता हूँ। इसको ऊपर की तरफ पुश करके इसको खोलेंगे और अब इसमें बैटरी डालेंगे। अगर बैटरी रिमूव करनी हो तो हम उसको ऐसे रिमूव कर लेंगे। चलो मैंने दोबारा वापस डाल देता हूँ। चलो अपने लैपटॉप को माउस और कीबोर्ड से कनेक्ट करके देखते हैं। एंड ये अब कनेक्ट हो चुका है। दोनों माउस और कीबोर्ड अच्छी तरह काम कर रहे हैं। ये कीबोर्ड और माउस की स्पेसिफिकेशंस है, आप इन्हें देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।